हाय दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। आज आए हैं कुछ मोटर दिखाने के लिए। जो 750 वाट के मोटर बहुत भाई लोग मांगते हैं कि हमको चाहिए। तो इस तरह के भाई लोगों के लिए मोटर किट आ गया है। काफ़ी कलेक्शन है और 1000 वाट का भी है और 1500 वाट का भी है और हाफ मोटर भी मिल जाएगा साइकिल का, प्लस 10 इंची हाफ में स्कूटर के हाफ मोटर भी मिल जाएगा। और बैटरी जैसे साइकिल का भी बैटरी मिल जाएगा। साइकिल में जो आप बैटरी लगाते हैं उसका चार्जर मिल जाएगा। और मोटरसाइकिल वाला जैसे ई रिक्शा में लगता है उसका भी चार्जर मिल जाएगा। तो चलिए पहले दिखाते हैं क्या क्या है। और उसके बाद अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन रखिएगा, जिसके जब भी कोई नया वीडियो दे तो आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए पहले कलेक्शन दिखाते हैं। और जिन भाई लोगों को मोटर किट चाहिए तो हम वीडियो के बीच में जो है फ़ोन नंबर दे देंगे अपना, तो व्हाट्सएप में भी आ सकते हैं और सीधे कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करके पता कर लीजिए कि क्या दाम है, और कॉल करेंगे तभी बताएंगे या व्हाट्सएप में आइएगा तो बताएंगे। और काफ़ी और जगह से काफ़ी सस्ता में दे देते हैं हम। तो चलिए पहले कलेक्शन दिखाते हैं और उसके बाद बाकी बातें होगा। तो दोस्तों, ये रहा 750 वाट का मोटर। देख सकते हैं काफ़ी हैवी मोटर है और ये आगे से है और ये पीछे से। ये देख सकते हैं KTC पेडल रिक्शा किट है और ये अदर 750 वाट किट से काफ़ी भारी है। जैसे अदर कंपनियों का जो है किट जो है बहुत हल्का आता है, जैसे 7 किलो 450 ग्राम लगभग वेट होता है और इसका वेट है 8 किलो से ऊपर। तो आप समझ सकते हैं कि ये किट अंदर से कैसा होगा। और ये कॉपर वाइंडिंग है, 750 वाट के मोटर है और KTC ब्रांड है। देख सकते हैं कितना हैवी दिया है। और ये वायरिंग है। बाकी ये अलग से वायरिंग, पूरा इसका सेट वायरिंग आता है जिसमें कनेक्टर्स वगैरह सब लगा होता है। और ये थ्रोटल है और इसमें हॉर्न का बटन दिया हुआ है और देख सकते हैं। और ये रहा चेन, काफ़ी बड़ा चेन इसमें दिया हुआ है। और ये फ्री व्हील देख सकते हैं, 28 टीथ के होता है ये और काफ़ी अच्छा फ्री व्हील दिया है इसमें। और ये रहा हेडलाइट, जो कि और दूसरे किट से थोड़ा सा अलग कलर के दिया है, अच्छा लग रहा है, रेड कलर के दिया है। ऐसे डिजाइन लगभग एक ही जैसा है और किट में भी ऐसा ही आता है। और ये रहा चाबी, देख सकते हैं। और ये सामने से। और ये रहा कंट्रोलर, काफ़ी हैवी कंट्रोलर है इसमें। हाँ, ये 750 वाट का एक्चुअली कंट्रोलर है, देख सकते हैं। इसका तार जो है और दूसरे कंट्रोलर से काफ़ी अच्छा दिया है और कनेक्टर वगैरह काफ़ी अच्छा है इसका। जैसे सस्ता किटों में क्या होता है कि कनेक्टर इतना अच्छा नहीं रहता है। तो ये देखिए 48 वोल्ट 750 वाट मोटर किट। और ये देख सकते हैं CY गोल्ड का 1500 वाट का मोटर। जैसे कि बताए थे कि हर तरह का कलेक्शन है, तो ये CY गोल्ड का बहुत अच्छा, बहुत हैवी क्वालिटी का 1500 वाट का मोटर। और ये माउंटेन प्लेट
ये प्लास्टिक का ऊपर का कवर है। तो ये देख सकते हैं कितना सेफ्टी से इसको रखा गया है। और ये सेंसर वाला है। वायरिंग काफ़ी लंबा दिया है और ये देखने से ही बहुत हैवी लगता है और असली में भी बहुत हैवी है। देख सकते हैं CY गोल्ड 1500 वाट। और ये इसका पैकेट में ऐसे आता है। ये ICAT अप्रूव्ड है, मतलब ये अप्रूव्ड किया हुआ मोटर है, गारंटेड मोटर। ये भी कोई किसी को अगर प्रोजेक्ट जैसे हैवी प्रोजेक्ट हो, 3 पहिया 4 पहिया बनाना चाहे तो यूज़ कर सकते हैं। सब मिल जाएगा, मोटर, कंट्रोलर। इसका कंट्रोलर भी बहुत हैवी आता है। ये कंट्रोलर बॉक्स है, बहुत हैवी कंट्रोलर इसका है। ये देख सकते हैं कंट्रोलर है, ब्रशलेस ड्राइव मोटर कंट्रोलर लिखा है। बहुत भारी है ये। देख सकते हैं वायरिंग, कनेक्टर जैक काफ़ी अच्छा क्वालिटी का इसमें दिया हुआ है। और इसको कनेक्शन देने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, सारे इंस्ट्रक्शन इसमें दिया रहता है। ये देख सकते हैं 1500 वाट लिखा हुआ है। बहुत ही अच्छा कंट्रोलर है इसका। कौन सा तार कहाँ लगाना है ये सब दिया हुआ है, कलर के हिसाब से लिखा हुआ है। बहुत भाई लोग जो है कॉल करके पूछते रहते थे कि 1500 वाट का मोटर मिल जाएगा कि नहीं, तो अब मिल जाएगा। जब चाहे आप लोग 1500 वाट का भी ले सकते हैं, 1000 वाट का भी ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका क्वालिटी है। कंट्रोलर इसका मोटर के साथ नहीं आता है, अलग आता है। तो जो भी लेना है आप, हाँ ये देख सकते हैं, ये 800 वाट का हाफ मोटर जैसे कि बताए थे, स्कूटर के हाफ मोटर है। 48 वोल्ट का ही है ये भी। और इसका ये कंट्रोलर है, देख सकते हैं ये भी काफ़ी हैवी दिया हुआ है। सब कनेक्टर बहुत ही अलग ही तरह का दिया है, जैसे जो रेडीमेड कंपनियों का स्कूटर आता है उसका जो कनेक्टर रहता है सेम वैसा ही है। हाँ, कोई चाहे तो अपने पेट्रोल स्कूटर को इससे आप हाइब्रिड भी बना सकते हैं, और प्लस ऐसे आप चाहे तो इसको बिल्कुल केवल इलेक्ट्रिक स्कूटर भी बना सकते हैं। ये चार्जर 48 वोल्ट वाला चार्जर है, 17 एम्पियर वाला। और ये 750 वाट का कंट्रोलर है। ये 1000 का है और ये 1500 का। एक 750 वाट का कम दाम का मोटर है और काफ़ी अच्छा है। जो लोग छोटा प्रोजेक्ट में काम करते हैं उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। ये भी किट है बंगाल टाइगर, जैसे कि काफ़ी लोगों को हम दे चुके हैं और अभी तक किसी को कोई शिकायत नहीं है। ये वायरिंग पूरा सेट देख सकते हैं, निकाल के नहीं दिखाएंगे। और ये हेडलाइट जो उस किट में दिखाए थे वैसा ही है। और ये थ्रोटल है, देख सकते हैं। ये कनेक्टर जैक है, अच्छा क्वालिटी का है। ये चेन है,
लगभग सब किट में एक ही जैसा आता है। और ये कंट्रोलर है और ये चार्जर इस किट में नहीं रहता है, ये अलग से लेना पड़ता है। इसका 950 रुपया दाम है। तो कोई भी बैटरी को इससे चार्ज कर सकते हैं। 17 एम्पियर का है। ये साइकिल का जो बैटरी लगता है 250 वाट का मोटर लगता है 24 वोल्ट में, उसका चार्जर है। और देखिए लिथियम फॉस्फेट में भी बैटरी मिल जाएगा। अगर सेल किसी को चाहिए जो बैटरी बनाना चाहते हैं तो देख सकते हैं। इसका टेस्टिंग किया जा रहा है, वोल्टेज प्लस एम्पियर दोनों टेस्टिंग किया जाता है इस तरह से। तो आप लोग किसी को अगर चाहिए लिथियम फॉस्फेट बैटरी में, लिथियम फॉस्फेट सेल में किसी को और बैटरी पैक बनाना है तो सेल ले सकते हैं। और ये सेल सारे जो भी कस्टमर को दिया जाता है सब इसी तरह से टेस्टिंग करके दिया जाता है। और किसी में अगर कोई वोल्टेज कम बताता है तो वो किसी कस्टमर को प्रोवाइड नहीं कराया जाता है। सारे देख सकते हैं इसी तरह से चेक करके रखा जा रहा है और कस्टमर को देने के लिए इसको